हिचकी आ रही है? सोच रहे हो कोई याद कर रहा है? गलत सोच। साइंस बोलती है ये कोई प्यार वाली स्टोरी नहीं, ये तुम्हारे डायाफ्राम की डांस पार्टी है। डायाफ्राम एकदम से कॉन्ट्रैक्ट होता है और तुम्हारी वोकल कॉर्ड्स ट्यूरेंट बंद हो जाती है। रिजल्ट? हवा अटक जाती है और निकलती है एकदम से HIC साउंड के साथ। सिंपल। सॉल्यूशन? पानी पियो, क्रश याद करेगा तब तक तुम्हारी हिचकी खत्म हो चुकी होगी। और हेल्थ ज्ञान चाहिए तो ये डॉक्टर यही मिलेगा।